दोस्तों, क्या सच में ऐसा भी कोई गैजेट है जिसकी मदद से इतना सुंदर सुंदर गैजेट बनाया जा सकता है? मेरी तरह इस बंदे को भी इस वीडियो पर बिल्कुल भी यकीन नहीं होता है, इसीलिए यह बंदा भी मार्केट से उसी गैजेट को खरीद कर लाता है और उसे फटाफट अनबॉक्सिंग कर लेता है। तो दोस्तों, क्या सच में वीडियो में दिखाया अनुसार होगा? पर उसे देखने से पहले आपको दूध और शराब में से किसे पीना पसंद है? दूध को पसंद करने वाले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यह काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। लास्ट में तो सच में इतना मस्त खिलौना बन जाता है।